वास्तु शास्त्र और फेंग शुई दोनों के अनुसार मनी प्लांट शुभ और सौभाग्यवर्धक माना गया है। ऐसी मान्यता है कि यह न सिर्फ पैसों को आकर्षित करता है, बल्कि उसे टिकाए रखने में भी मदद करता है। इसीलिए ज्यादातर लोग इसको घर, ऑफिस में लगाना बहुत पसंद करते हैं, ताकि सुख, समृद्धि और सकारात्मक ऊर्जा बनी रहे। मनी प्लांट के पौधे को आर्थिक समृद्धि और भाग्य वृद्धि का भी प्रतीक माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि यह पौधा जिस घर या स्थान में होता है, उस जगह पर कभी धन की कमी नहीं होती है और यह एयर प्यूरिफायर का भी काम करता है।